दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का MK इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि मेरे पास में एक LG का फ्लैट राउंड मॉडल CRT टीवी है, तो आप देख सकते हैं ये वीडियो तो इसका ओके चल रहा है, लेकिन साउंड का प्रॉब्लम है। हालांकि साउंड का मैंने आपको अगर दिखाऊं तो मैंने सेटअप बॉक्स से साउंड फुल कर रखा है और यहाँ टीवी से भी साउंड मेरा 83 के आसपास है, ये आप देख सकते हैं। और फिर भी हमारा जो है इसमें प्रॉब्लम है कि साउंड नहीं आ रही है। टीवी कोड मैंने लगा रखा है। हालांकि मैं बताना चाहता हूँ ये इससे पहले जो है हाल ही में किसी मिस्त्री के पास में रिपेयर हुआ है, जो कि मोहित इलेक्ट्रॉनिक्स करके है। मेरा तो MK टीवी है और यहाँ ये 6/11/2023 को 550 रुपये लेकर के, पता नहीं क्या प्रॉब्लम था उस टाइम, लेकिन ग्राहक जो है अभी हाल में वहाँ पे रिपेयर करवाया है और अभी पता नहीं क्या हुआ नहीं हुआ, ये मेरे पास लाया है। इसमें साउंड नहीं आ रहा है, तो मैं इसी को अभी रिपेयर करके आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो पे बने रहिए। सबसे पहले मैं इसको ओपन करता हूँ और फिर मैं दिखाता हूँ कि क्या इसमें प्रॉब्लम है। तो दोस्तों मैं भी ये कन्फ्यूजन में था कि आखिरकार हाल ही में जो है ये 550 रुपये लेकर के जब इन्होंने रिपेयर किया है तो इन्हीं के पास में जाना चाहिए, कस्टमर को होना ही चाहिए ऐसा। लेकिन ये मेरे पास लाने का क्या रीज़न है, ये जबकि 11वां महीना अभी 1-1.5 महीने पहले जो है इन्होंने 2023 में 11वां महीना में रिपेयर करवाए हैं 550 दे करके। तो अभी जब मैंने ये स्क्रू खोलने के लिए जो है ये स्टिकर ओपन किया है, तो इसके पहले भी एक स्टिकर लगा हुआ है और इस स्टिकर का आप डेट देख सकते हैं। ये हमारा 7वें महीना 2023 यानी 7/2/9/10/11 7/4/11 यानी 4 महीने बाद ये प्रॉब्लम आया। तो यहाँ 550 ले रखे हैं और यहाँ ये 950 रुपये ले रखे हैं, आप साफ शब्दों में देख सकते हैं। तो ये भी हमारा स्टिकर जो है मोहित इलेक्ट्रॉनिक्स करके ही है। तो ये मुझे लगता है उस मिस्त्री से जो है उब गए, इस वजह से जो है ये मेरे पास लाए हैं। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमने अभी ये टीवी ऑन कर लिया है और उसके बाद में आप देख सकते हैं पिक्चर आ रही है। इसका स्पीकर वगैरह जब आप चेक कर लेते हैं तो उसके बाद में आता है कि मेन हमारा IC चेक करने का। तो IC जब हमने चेक किया है तो IC के पास में हमें कुछ फॉल्ट मिला है, जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये मीटर को मैंने DC 200 वोल्ट पे सेट कर दिया है और IC के ऊपर में हमें सप्लाई चेक करना होता है। तो IC पे सप्लाई चेक करने के लिए एक प्रोड को निगेटिव में और एक प्रोड हमें जो IC पे हमें DC सप्लाई मिलना चाहिए, वो मैं देख रहा हूँ जो यहाँ पे DC सप्लाई 0 आ रही है। अब आपका ये नोटिस करना है जो ये सप्लाई हमारा आ कहाँ से रहा है। तो ये हमारा, जैसे मैं यहाँ से इसका ट्रेस कर रहा हूँ, तो यहाँ पे एक स्पेयर पार्ट्स लगा हुआ है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ हमारा ये 24 वोल्ट सप्लाई आउट कर रहा है, लेकिन यहाँ जो बीच में एक स्पेयर पार्ट्स है, यहाँ से ये मुझे यहाँ पे 0.6 वोल्ट आ रहा है। तो यहाँ पे हमें ये जो स्पेयर पार्ट्स है ये हमें खराब लग रहा है। तो इसको मैं अभी यहाँ से देखता हूँ खोल के कि ये कौन सा स्पेयर पार्ट्स है, क्या है, रजिस्टर है या हमारा रेक्टिफायर है। तो मैं इसको ओपन करूँगा, क्योंकि यहाँ इस सिरे पे 24 वोल्ट आ रही है और इस सिरे पे नहीं आ रही है। तो और जब तक ये DC सप्लाई हमारा IC के ऊपर नहीं जाएगा तब तक हमारा लगता है जो IC काम नहीं करेगा। तो इससे पहले हम टीवी को ऑफ कर लेते हैं। ऑफ करने के बाद में यहाँ पे हमारा जो स्पेयर है इसको मैं अभी निकालता हूँ।
और ये स्पेयर मुझे लगता है जो टूटा हुआ है, क्योंकि मैंने जो सोल्डिंग हटाया है तो दोनों पिन अलग अलग हो गया है। और ये जो स्पेयर है आप देख सकते हैं, यहाँ से इसमें गौर से मैं दिखाता हूँ आपको, ये खराब नहीं लग रहा है। ये एक तरह से रजिस्टर ही हुआ। ये यहाँ पे जो पानी खा रखा है इस वजह से ये टूट गया है। टूटने के वजह से यहाँ हमारा सप्लाई ड्रॉप कर रहा था, तो इसको मैं अभी निकालता हूँ। तो दोस्तों ये हमारा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये दोनों तरफ से हमारा बीप की आवाज़ आ रही है। ये ना लगाने की कोशिश करें तो आप जो है यहाँ एक वायर भी जोड़ देंगे दोस्तों, तो ये काम कर जाएगा। अब हम एक बार सप्लाई देंगे और वोल्टेज चेक करेंगे कि हमारा एसी पे जो है वोल्टेज पहुंचा या नहीं पहुंचा। तो आप देख सकते हैं यहाँ हमें एसी पे वोल्टेज 17 वोल्ट पहुंच रहा है। तो अब अगर हम एवी मोड पे करेंगे तो हमारा आवाज आना चाहिए। रिंग नहीं मिल रही। What? क्या ओल्ड है? See, I found it. And I found my moment. तो आपने देख लिया कि आवाज हमारा आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। इसी तरह से आप लोग भी रिपेयर करें। इसका एक स्पेयर पार्ट्स यहाँ से जो है हमारा जो इस पे सप्लाई देता है वही फेल कर गया था, इस वजह से हमारा साउंड का प्रॉब्लम था। बाकी टीवी में कोई दिक्कत नहीं है, टीवी ओके चल रहा है। अभी मैंने साउंड कम कर दिया है। गाय के दूध से बनाए गए मिल्क सॉलिड्स क्रिस्पी वेफर बाइट्स और आई होप कि आपको जानकारी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके, कमेंट्स करके, आगे शेयर करके, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। थैंक यू सो मच।